ਸਤਿ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਸ਼ਾਨੂ ਜੀ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਸ਼ਾਨੂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਵਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਹੈਲਥ ਕੋਚ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਹੈਲਥ ਕੋਚਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਿਰਚੁਅਲੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਡੀਕਲੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਾਫ਼ੀ ਨੇੜੇ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਦਿਮਾਗੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਸਪਰਟ ਜਿਹੜੇ ਕਹੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਣਾ ਇੱਕ, ਪਹਿਨਣਾ ਇੱਕ, ਹਵਾ ਪਾਣੀ ਇੱਕ, ਪਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸਿਹਤ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਸਿਹਤ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਜੀ, ਆਪਕਾ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ ਕੁਲਵੰਤ ਜੀ, ਕੈਸੇ ਹੈਂ? ਬਹੁਤ ਬੜੀ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਜੀ, ਏਕ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਂ ਏਕ ਹੀ ਰਸੋਈ, ਏਕ ਹੀ ਟੇਬਲ, ਉਸੀ ਪੇ ਖਾਣਾ, ਵਹੀਂ ਹਵਾ ਲੈਣੀ, ਹਵਾ ਹੀ ਕਾ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪੂਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕੀ ਸਿਹਤ ਖਰਾਬ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ, ਏਕ ਦੋ ਕੀ ਖਰਾਬ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਏਕ ਦੋ ਕੀ ਠੀਕ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਇਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਕਿਆ ਕਾਰਨ? ਦੇਖੀ ਸਰ, ਅਗਰ ਹਮ ਜਬ ਤੱਕ ਸਭ ਚੀਜ਼ੋਂ ਕੋ ਸਿਰਫ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਾਇਮੈਂਸ਼ਨ ਮੇਂ ਦੇਖੇਂਗੇ, ਕਿਆ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ। ਅਗਰ ਹਮ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ੋਂ ਕਾ ਜਵਾਬ ਅਗਰ ਹਮ ਇਨ ਇੱਕ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਾਇਮੈਂਸ਼ਨ ਮੇਂ ਦੇਖਣੇ ਕਾ ਪ੍ਰਯਾਸ ਕਰੇਂਗੇ ਤੋ ਹਮਾਰੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੀ ਅਧੂਰੀ ਹੈ। ਹਮੇਂ ਥੋੜਾ ਸਾ ਔਰ ਆਗੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੋਗਾ। ਜੈਸੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਟੈਂਥ ਮੇਂ ਮੈਥ ਮੇਂ 100 में 100 ਆਏ ਥੇ ਔਰ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 7-8 ਸਾਲੋਂ ਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਅਬ ਕੋਈ ਮੁਝਸੇ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਗਾਰਜੀਅਨ ਕਿ ਮੈਥਸ ਮੇਂ 100 में 100 ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਹੀ ਬੋਲੂੰਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ ਭਾਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਵੀ ਆਏ ਥੇ। ਅਬ ਉਨਕਾ ਸਵਾਲ ਹੋਗਾ ਕਿ ਹਰ ਕਿਸੀ ਕਾ ਆ ਜਾਏਗਾ? ਹਰ ਕਿਸੀ ਕਾ ਆਨੇ ਮੇਂ ਅਬ ਆਪਕੋ ਸੋਚਨਾ ਪੜੇਗਾ। ਯਹੀ ਪੇ ਹੋਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਕੀ ਬਾਤ ਔਰ ਇੱਕ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਕੀ ਬਾਤ। ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਪੁੱਛੇ ਕਿ ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਅਫਕੋਰਸ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਹਮ ਲੋਗ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕਿਆ ਹਰ ਕਿਸੀ ਕਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ? ਅਬ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸੋਚਨੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਇਤਨੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ੇ ਜੁੜ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਦਿਨ ਭਰ ਕਿਆ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਕਾਰਮਿਕ ਅਕਾਊਂਟ ਕੈਸੇ ਹੈ, ਐਵਰੀਬਡੀ ਇਜ਼ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ। ਇਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਲਿਖ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਪੜੇਗਾ ਕਿ ਐਵਰੀਬਡੀ ਇਜ਼ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ। ਆਪ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਪ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਪ ਦੇਖ ਕੇ ਚਲੀਏ ਆਪ ਸੇ ਚਲੋ ਇਸ ਸਵਾਲ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਆਪ ਸੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਸਵਾਲ ਕੀ ਥੋੜੀ ਸੀ ਕਲੈਰਿਟੀ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਡੈਪਥ ਮੇਂ ਹਮ ਜਾ ਸਕੇ। ਆਪ ਜੁੜਵਾਂ ਬੱਚੇ ਲੈ ਲਓ, आप दो बच्चे जो एक साथ पैदा हुए, एक ही माता पिता के यहाँ पैदा हुए, एक जैसा खाना खाया, एक जैसा कपड़ा पहने, एक स्कूल में पढ़े, एक ही लंच बॉक्स रहे, सेम फ्रेंड सर्कल, सब कुछ एक जैसा रहा लगभग, लेकिन दोनों की हेल्थ कंडीशन भी डिफरेंट है, उन दोनों की भी। अच्छा, एक हो सकता है शांत स्वभाव का हो और एक हो सकता है गुस्सैल स्वभाव का हो, तो क्या आपको नहीं लगता है कि अच्छा और एक हो सकता है भिंडी पसंद हो, दूसरों को हो सकता है आलू पसंद हो, भिंडी पसंद ना हो, तो क्या लगता है आपको? पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा कि इसके पीछे का बेस रीजन क्या होता है। अगर हम एक इंसान को उस बच्चे के रूप से देखना प्रारंभ करते हैं, किसी भी इंडिविजुअल को उस बच्चे के रूप से देखना इंडिविजुअली अगर हम शुरू करते हैं, हम कभी इसके जवाब में नहीं जा पाएंगे। आपको क्या लगता है, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, फिर मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। मेरे हिसाब से हरेक, जैसे आपने पहले बोला कि इंडिविजुअल जिहड़ा हो जो होता है कि हरेक इंडिविजुअल की अपनी एक पर्सनैलिटी है, अपनी एक बॉडी का की भाषा है, अपनी एक बॉडी की डिमांड है, अपनी एक बॉडी की इम्यूनिटी है, तो वही अपनी अपनी, तो उसको कौन सा फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस कर रहा है, किसकी इम्यूनिटी कितनी होगी, वो बचपन से किस स्वभाव का होगा, ये चीजें कहाँ से, कौन ये सब चीजों को डिसाइड कर रहा होता है? बहुत चीजें ऐसी है प्रशांत जी, हम जो बात कर रहे हैं खाने पीने की, इनहेल करने की, ये सारी चीज़ें जो हैं वो चीज़ें हैं जो हमें दिखाई दे, सोच जो है वो दिखाई नहीं देती है, बिल्कुल। और वो सोच के ऊपर सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो काम, बताइए आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। अब मैं बताता हूँ क्योंकि इसे मैं आपका जवाब, क्योंकि जो सवाल आप सीधा पूछेंगे अगर मैं सीधा एक लाइन में जवाब दे भी दूँ तो लोगों को तुरंत स्वीकार नहीं होगा वो, तो पहले हम उसका एक बेस बनाते हुए उसका जवाब देंगे, आपके सवाल तक जरूर पहुंचेंगे। पहले समझते हैं खुद को
कि जैसे हम बोलते हैं मेरा शरीर, एक आप कल कल शायद कल आपको नहीं, एक और सेशन था हमारा, उसमें मैंने बताया था एक फौजी होता है, उसके उसके बेटे के साथ अच्छी जमती है, मतलब कि बेटा आज्ञाकारी जैसा होता है, लेकिन जब भी दोनों में कॉन्फ्लिक्ट होता है ना किसी भी बात को लेके, अगर कहा सुनी हो गई, जैसे कि कार खरीदना है, मतभेद हो गए किसी भी बात पे कि कार खरीदना है, एक ने बोला बाप ने लाल रंग की लेनी है, बेटे ने मान लो बोल दिया काले रंग की लेनी है, अब क्या होता है कि दोनों में इतनी छोटी सी बात पे ऐसा स्ट्रगल शुरू होता है ना कि बेटा सीधा गन की तरफ दौड़ता है, उसका बाप फौज में था ना, सीधा गन की तरफ दौड़ता है, और बचपन से उसका ये बिहेवियर होता है, यहीं पे आपका सवाल का जवाब छुपा है, बचपन से उसका ये बिहेवियर होता है, सीधा वो गन की तरफ भागता है कि अपने बाप को ही गोली मार देगा, उसके इस बिहेवियर की वजह से उसका जो बाप होता है बंदूक में बुलेट्स रखना बंद कर देता है, क्योंकि वो चला सकता है, वो इस उत्तेजना से दौड़ता है। तो बहुत सारे साइकेट्रिस्ट के पास जाते हैं, बहुत सारे जगहों पे जाते हैं, सब लोग यही पूछते हैं भाई बचपन में पापा आपको बहुत मारते थे क्या, ऐसा था क्या, मतलब कोई सप्रेस एंगर हो, लेकिन बोला नहीं पापा तो मेरे को बहुत अच्छे से रखते हैं। डॉक्टर रेमन मूडी हैं वहाँ पे यूएसए में, तो शायद उनका कोई आर्टिकल था, अब है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन उन्हीं का कोई आर्टिकल निकला था तभी कि ह्यूमन बिहेवियर जो होता है वो उसके एक्सपीरियंस से बनता है, कुछ अनुभव किया उसने जिससे उसका ये बिहेवियर बना। अब वो आर्टिकल पढ़ के वो फौजी और कंफ्यूज, इसने भाई 10-11 साल में ऐसा क्या एक्सपीरियंस कर लिया कि मुझे गोली मारने दौड़ता है। वो ले जाता डॉक्टर रेमन मूडी के पास, बोलता है सर ये कंडीशन है, आप बताओ कि क्या है, कौन सा ऐसा इसने एक्सपीरियंस कर लिया भाई। तो उससे उससे भी डॉक्टर रेमन मूडी कुछ ऐसा ही सवाल पूछते हैं, तो कोई जवाब नहीं आता है वैसा, तो उसको फिर हिप्नोटाइज करके बोलते हैं कि आप अपना एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ लिखो अपना, मान लो लिखा उसने 4 जनवरी 1990 एग्जाम्पल के लिए, तो 4 जनवरी 1990 से थोड़ा सा और पहले उसको हिप्नोटाइज करके क्योंकि पास्ट मेमोरी में ले जाते हैं, अभी आप कहाँ हो पूछते हैं, तो बोलता है कि बहुत छोटी सी जगह है, जैसे मैं उल्टा लटका हुआ हूँ, इस तरह का कुछ बताता है वो, तो समझ जाता है कि वो अपने माँ के गर्भ में है। और पीछे ले जाते हैं, पूछता अभी आप कहाँ हो, तो बोलता है कि अभी मैं एक देश का फौजी हूँ और पड़ोस के देश से हमारा युद्ध चल रहा है और मैं युद्ध कर रहा हूँ, इतने में पड़ोसी देश के एक सैनिक उसको घेर लेते हैं और बहुत ही टॉर्चर करते हैं, और जो उनका जो मेन जो कर्नल होता है वो सामने से आके उसको शूट कर देता है, गोली मार देता है। और बोला कि उस वक्त हाँ उसी के पिछले जन्म की बात बता रहा हूँ मैं, तो उसको शूट कर देता है। तो बोला कि आपको कैसा लगता है, तो एक मौका मिलेगा तो मैं उस कर्नल को नहीं छोड़ूंगा। अब जब उसको वापस से प्रेजेंट मेमोरी में लाते हैं उसे 11 साल के बच्चे को, तो पूछते हैं उस कर्नल से, यानी इस फौजी से पूछते हैं, उस लड़के के बाप से, कि आप वो जो युद्ध हुआ था उस वक्त आप उस युद्ध में शरीक हुए थे? बोला हाँ मैं था। तो ऐसा कोई घटना घटा था क्या कि आप किसी को घेरे, बहुत टॉर्चर किए, फिर सामने से आपने उसको शूट कर दिया? बोला हाँ हुआ था। बोला ये वही है लास्ट समय का जो उसका जो थॉट था, एक जो डीप रूटेड संस्कार बोल सकते हैं, जो अंत समय की जो अंत मति सौगति इसलिए बोला गया, अंत स्थिति में जो उसका एक बहुत ही प्रबल एक चाहना थी, उसको उसने कैरी फॉरवर्ड किया नेक्स्ट बर्थ तक। और चाहे ना चाहे वो जैसे ही दोनों में कॉन्फ्लिक्ट होता था वो संस्कार उसका जागृत हो जाता था, वो इमर्ज हो जाता था। यानी कि जिसको उसके बाप ने मारा था वो उसी के घर में बेटा बन के पैदा हुआ। जी हाँ जी हाँ, यहीं पे आपके सवाल का जवाब छिपा है। अब आप सोचिए, अगर उसको अगर हम एक छोटे से बच्चे के रूप में देखते हैं जिसका जन्म 4 जनवरी 1990 को हुआ, हमने जन्म वर्ड यूज किया, मतलब 4 जनवरी 1990 से पहले उसका कोई अस्तित्व नहीं होना चाहिए, लेकिन वो अपनी पास्ट मेमोरी बता रहा है, मतलब यहीं से आपको आइडेंटिटी क्लियर होनी चाहिए कि हम ये बॉडी नहीं है, हम इस बॉडी में रहने वाली, शरीर में रहने वाली चैतन्य शक्ति आत्मा है, वी आर द स्पिरिचुअल एनर्जी जो कि शरीर को चला रही है, ना कि खुद हम ये शरीर हैं, और इस शरीर के माध्यम से हम सुख और दुख भोगते हैं। जब हम उसको पीछे ले गए 1990 से पीछे ले गए, तो किसको पीछे ले गए, उसके पहले तो शरीर था ही नहीं, उस आत्मा को उसके पास्ट बर्थ में ले जाते हैं। यहीं पे आपका जवाब छिपा है कि अगर दो आत्माएं अलग अलग जगह पे अलग अलग कर्म कर रही हैं, अलग अलग एक्सपीरियंसेस और अपने अलग अलग हैबिट्स, अपने अलग अलग बिलीफ बना रही हैं,
किसी कारण से लॉ ऑफ कर्मा के अकॉर्डिंग, लॉ ऑफ कर्मा हम डिटेल में डील करेंगे आपके इस चैनल पे, लॉ ऑफ कर्मा में कुछ ऐसे उनके बीच में कार्मिक रिलेशंस हैं जिन लोगों जिसके वजह से वो दोनों एक ही घर में जन्म लिए, हो सकता है एक ही समय पर जन्म ले लिए हों, लेकिन दो आत्माएं दो अलग अलग जगह से अलग अलग कर्म करके अलग अलग बिलीफ अलग अलग संस्कार लेके आई, इसलिए उनके हर एक चीज अलग होते हैं। हमारी हेल्थ में हमारे कर्मा का बहुत ही बड़ा हाथ होता है। आप इसको बहुत ही डिटेल में समझने वाले टॉपिक है, ये बहुत ही डिटेल में समझने वाले टॉपिक है कि वो स्पिरिचुअल एनर्जी कर्मा क्या है। अगर आपसे मैं पूछूं कि व्हाट इज कर्मा, आप क्या कैसे डिफाइन करेंगे या कैसे समझाएंगे कर्मा क्या है? कर्मा मतलब जो हम अपने जो हम कर्म करते हैं, जो आज हम जो भी कर रहे हैं, किसी का भला कर रहे हैं वो कर्म है, किसी का बुरा कर रहे हैं वो कर्म है, किसी के बारे में अच्छा सोच रहे हैं वो कर्म है, किसी के बारे में बुरा सोच रहे हैं वो कर्म है, हम अपना ड्यूटी ईमानदारी से कर रहे हैं वो कर्म है, और ड्यूटी बेईमानी से कर रहे हैं वो कर्म है, व्हाट एवर वी आर डूइंग दैट इज कर्म। आपने सोचने की भी बात बोली इसमें, बिल्कुल हाँ, जो हम सोच रहे हैं, जो हम बोल रहे हैं और जो हम कर रहे हैं, तीनों हमारे कर्मा होते हैं। कर्मा को बेसिकली, क्योंकि इंसान सोच सोच, जैसे कल हम डिप्रेशन को लेकर बात कर रहे थे, तो क्या होता है, सोच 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 के व्यक्ति परेशान है, तो जब वो खराब सोच के नकारात्मक सोच के परेशान हो सकता है, तो सकारात्मकता में आके हील भी हो सकता है। हमारा बेसलाइन यही है, बेसलाइन हीलिंग का यही है। तो इंसान मतलब कुल मिला के अगर हम बात करें तो सोचने में भी एनर्जी लग रही है, बोलने में भी एनर्जी लग रही है और करने में भी एनर्जी लग रही है। कर्मा एक एनर्जी है जो हम मुझ आत्मा से निकल के जा रहा है इस एनवायरमेंट में। कर्मा इज ए एनर्जी जो कि मुझ आत्मा से निकल के जा रहा है। लॉ ऑफ कर्मा से प्रोसेस होने के बाद जो वही एनर्जी लौट के आती है, वही एनर्जी लौट के आती है, वही एनर्जी हमारा भाग्य कहलाती है। लॉ ऑफ कर्मा को आप एक सॉफ्टवेयर मान लें जिसको हम डिटेल में डील करेंगे, जैसे कल भी हमने कैलकुलेटर का सब एग्जाम्पल दिया था, तो वहां पे तो वही एनर्जी जब लौट के आती है तो हमारा भाग्य कहलाती है। हमारा रोगी होना हमारा भाग्य हो सकता है, भले वो सौभाग्य हो दुर्भाग्य हो उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम डेस्टिनी की बात कर रहे हैं। बीमारी सुख और दुख भोगने का एक माध्यम हो सकता है कोई भी परिस्थिति, और हम कितने लाइफ में हमारा कितना जीवन काल सुखी व्यतीत होगा, कितना जीवन काल दुखी व्यतीत होगा, वो हमारा वो सिर्फ और सिर्फ हमारे कर्मा पर निर्भर करता है कि हमने अपने कार्मिक अकाउंट में किस तरह की एनर्जी जमा की हुई है। अगर वो एनर्जी नकारात्मक है, आप ये मान के चलिए वो इंसान जीवन भर संघर्ष करेगा, चाहे वो अपने हेल्थ को लेके, अपने फाइनेंसेस को लेके, अपनी फैमिली को लेके, अपने बिजनेस कैसे भी वो, क्योंकि अगर एक एक घर में पैसा नहीं है तो घर में मल्टीपल प्रॉब्लम्स पैदा हो सकती हैं। हो सकता है खाने का अनाज ना हो घर में, पीने का पानी ना हो, बिजली ना हो, कुछ भी हो सकता है, मल्टीपल प्रॉब्लम्स अराइज हो सकते हैं क्योंकि बेस लाइन क्या है, पैसा नहीं है। उसी प्रकार से हमारे कार्मिक अकाउंट में कैसे एनर्जीज हैं, कैसे हमने अपने कर्मा के द्वारा वो एनर्जी स्टोर किया हुआ है अपने कार्मिक अकाउंट में, उसके अनुसार ही हमारा जीवन जो होता है वो क्या फ्रेम होता है, उसी अनुसार फ्रेम होता है। यही पे आपका जवाब है कि एक ही घर में सब कोई एक जैसा भले रह रहे हों, हर किसी के सोचने का बोलने का करने का वे अलग है, सब लोग एक ही काम कर रहे हो। सकता है घर में सफाई, एक व्यक्ति ये सोच के कर रहा हो घर मेरा मंदिर है, जो मेहमान यहाँ पे आएंगे अतिथि देवो भव, उनको मेरा घर देख के मन खुश हो जाना चाहिए कि वो सीख के जाए कि घर कैसा होता है। हो सकता है उसी घर में दूसरा व्यक्ति, अरे यार कितना काम करना पड़ता है, सुबह उठो नहीं कि सफाई शुरू, दोनों सेम काम कर रहे हैं लेकिन दोनों की वृत्ति अलग है, कैसे सोच सकते हैं कि दोनों का भाग्य सेम होगा। प्रशांत जी ऐसा है, आपकी बात मैं समझ गया, मुझे लगता है दर्शक भी समझ, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या हमने पिछले जन्म में या इस जन्म में या व्हाटएवर जो हमने कर्म कर दिए उसकी वजह से हम बीमार ही रहे, मतलब ठीक हो ही ना, क्या करें कि अब वो ठीक हो जाए हमारा रोग। वही कल भी हमने ये बात की थी कि पहला चीज तो हमें ये समझना होगा कि हमारी बीमारी में हमारे कर्मा का रोल है। अब जब समझ गए तभी तो हम ठीक करने का प्रयास करेंगे ना, हमें तो पता ही नहीं था, मतलब अगर पता भी था तो इतने हल्के रूप में पता था कि हम ध्यान नहीं देते थे इससे, तो हम बिल्कुल भी ठीक कर सकते हैं उसको। देखिए जो कर्म होते हैं कुछ हमारे, कुछ ऐसे कर्म होते हैं कि जिसको आप इजिली आप उससे बाहर आ सकते हैं। एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, जैसे कि
एक लड़के ने स्कूल का कोई कांच तोड़ दिया, किसी खिड़की का कांच तोड़ दिया, ठीक है। एक टीचर पकड़ के ले जाता है प्रिंसिपल के पास कि इसने कांच तोड़ दिया। लड़के ने बोला कि सर मैंने जानबूझ के नहीं तोड़ा, मेरे से गलती हो गई। प्रिंसिपल बोला कोई बात नहीं, उसको समझा दिया कि देखो भाई स्कूल की प्रॉपर्टी तुम्हारी अपनी प्रॉपर्टी है, उसको फाइन नहीं किया, यहाँ पे कोई दिक्कत तो नहीं है। उसको एक एक समझानी दे दी, एक शिक्षा दे दी और उसको छोड़ दिया। अच्छा, दूसरा लड़का क्या करता है, बुरे तरीके से किसी दूसरे को पीट देता है और दो लड़कों में झगड़ा हो जाता है और राम नाम का एक लड़का राहुल नाम के एक लड़के को पीट देता है। अब राहुल कंप्लेन करने जाता है कि राम ने मुझे पीटा है, मेरे को बहुत मारा है। राम को बुलाया जाता है तो प्रिंसिपल क्या बोलता है, कोई बात नहीं राम दोबारा मत मारना, ये कह के राम को छोड़ देता है। अब क्या जस्टिस हुआ? नहीं, अब नहीं हुआ, आप समझ रहे हैं ना। तो उसी तरह कर्मा कुछ ऐसा ही होता है हमारा, कुछ कर्म ऐसे होते हैं जो इंडिपेंडेंट कर्मा होते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमारी इन्वॉल्वमेंट होती है, जैसे हमारा नकारात्मक सोचना, हमारा कुछ भी मुंह से गाली वगैरह देते जाना, मतलब तो कुछ ऐसे कर्म होते हैं, या कुछ सामान तोड़ दिया हमने, कुछ प्रकृति को नुकसान पहुंचा दिया, इस तरह के जो कर्म होते हैं वो हमारे इंडिपेंडेंट कर्म होते हैं। उस कर्मों से निकल पाना बहुत ही ज्यादा आसान होता है, मतलब अगर हम उस ऑलमाइटी सुप्रीम बीइंग से जुड़े जब हम, तो उसकी जब पावरफुल एनर्जी हमारे अंदर प्रवाह होती है, तो वो अब जो परमात्मा को याद करना, परमात्मा की शक्ति को अपने अंदर समाना, ये भी एक कर्म है ना। इसका भी तो कर्मफल मिलेगा ना हमें। इसका कर्मफल ये मिलता है कि हमारे कार्मिक अकाउंट में जो निगेटिव एनर्जी है इंडिपेंडेंट कर्मा की, वो भस्म होने लगती है, तो हमारी सफरिंग बहुत कम हो जाती है। दूसरा हम बोलते हैं क्षमा याचना, प्रकृति के पांचों तत्वों से और अपने विश्व में जितनी भी आत्माएं हैं सबको सामने विजुलाइज करके उनसे क्षमा याचना। हर एक आत्मा की इतनी लंबी जर्नी है, इतने जन्म लिए है कि उसने कब किसके साथ कैसा संबंध बनाया, ये उसको भी पता नहीं होता है। इसलिए उसको हम अपना कर्तव्य मान के, अपना धर्म मान के हम सबसे क्षमा याचना करें और सबको क्षमा करें। दूसरा, तीसरा एक कर्म ऐसा होता है जो कि इंडिपेंडेंट ना होके लिंक्ड कर्म होते हैं, जैसे कि हमने किसी को दुख दिया, किसी का हमने पैसा हड़प लिया पिछले बार, अब वो पैसा हमें लौटाना ही पड़ेगा, उसमें परमात्मा हस्तक्षेप नहीं हो सकता है। तो जो कर्म अगर सोल टू सोल कनेक्शन में है उसको आपको हिसाब किताब चुकाना होता है उस केस में। जो आपके इंडिपेंडेंट कर्म है उससे आप निकल सकते हैं, और वही हम लोग एनर्जी हीलिंग में हर दिन 7 बजे सामने करते हैं। देखो प्रशांत जी, आपकी बात मैं समझ सकता हूँ, ये बात आपकी बिल्कुल स्पिरिचुअली, मैं क्योंकि मैं भगवान को बहुत ज्यादा मानने वाला हूँ, मैं बहुत ज्यादा नजदीक हूँ भगवान के, अच्छा समझता हूँ कि भगवान के अलावा धरती पे कोई भी जो है वो कुछ पत्ता भी नहीं हिल सकता, मैं जुबान भी नहीं हिला सकता। लेकिन बहुत ज्यादा लोग जो हैं, अब अगर यूरोप की बात करें तो 70% लोग जो है वहाँ पे नास्तिक हैं, बहुत सारे लोग नास्तिक हैं, तो उनको हम कैसे समझाएंगे, उनको हम अगर वो ठीक होना चाहे तो फिर वो कैसे, तो वो तो मानेंगे ही नहीं। नहीं, देखिए एक्चुअली क्या होता है, फॉरेन में भी बहुत सारे लोग किसी भी फेथ के हों या किसी भी फेथ के नहीं भी हों, ऑफ नो फेथ, ऐसे भी होता है लोग कि किसी भी चीज़ पे भरोसा नहीं करते हैं, लेकिन कर्मा को वैल्यूज को, ये ऐसी चीजें हैं जिसको कोई डिनाई नहीं करता है। हम यहाँ पे परमात्मा शब्द हटा दें, हम गॉड शब्द हटा दें, हम ये तो मान सकते हैं ना प्यूरेस्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो हमें हील कर सकता है, इसको कोई अस्वीकार नहीं करता। क्योंकि लोग जब निगेटिविटी को मानते हैं तो पॉजिटिविटी का एग्जिस्टेंस स्वतः सिद्ध हो जाता है। भाई काले रंग का अस्तित्व तभी तो है जब कुछ सफेद रंग भी है, तो जैसे ही लोग उसको मानते हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आपको वर्शिप करना है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आपको ये करना है, इट्स अबाउट सेल्फ रियलाइजेशन एंड द रियलाइजेशन ऑफ द सुप्रीम बीइंग। आप उसको भगवान मानो नहीं मानो, इस विवाद में हमें जाना ही नहीं है। यहाँ पे आप ठीक है क्या, ऐसा आप गुस्सा करके खुश रहते हो क्या, सामने से जवाब आता है नहीं रहते हैं। आप बीमार होके खुश हो क्या, नहीं रहते हैं, क्योंकि जैसे पानी को आप कितना भी उबाल दो वो वापस से ठंडा हो जाता है। शीतलता पानी का गुणधर्म है, हमारे गुणधर्म क्या है, हम क्योंकि सामने जो व्यक्ति है वो भी उसी परमात्मा की संतान है, वो आत्मा भी उसी परमात्मा की संतान है, तो उसके अंदर भी ये सारी बातें हैं, भले उस पर अनेक आवरण चढ़े हुए हैं जिसके कारण वो इन चीजों को स्वीकार नहीं कर पा रहा है, लेकिन जब उसको उस हिसाब से हम बताते हैं तो वो बिल्कुल स्वीकार करते हैं, और वो कहते हैं कि हमें भी करो, हमें भी देखना, हमें भी रियलाइज करना है। हम उस चीज में जाते ही नहीं कि परमात्मा कौन है क्या है,
इट्स अबाउट द सुप्रीम एनर्जी, दैट्स इट, तो बिल्कुल मानते हैं वो। चलो अब कर्म हमारे गलत हो गए, कर्म हमने बहुत सारे पाप कर लिए, हम बहुत सारे लोगों का दिल दुखा दिया, हमने बहुत सारे लोगों का पैसा हड़प लिया, हमने बहुत सारे लोगों का नुकसान कर दिया और बहुत सारे लोगों के साथ दुश्मनी रख ली और या फिर हम आज भी रख रहे हैं, लेकिन कोई भी इंसान जो है वो बीमार नहीं। हाँ नहीं, कई लोग हैं जो हो सकता है मेरे से द्वेष रखते हों, या फिर हो सकता है कि मुझे भी भला बुरा कह रहे हों, मेरे ऊपर ऐसा मेरा लेकिन पे? आप एक हीलर, आपकी नजरिए में चाहे वो पापी है चाहे वो पुण्यात्मा, आपका मकसद सिर्फ उसको हील करना। जी बिल्कुल, ऑफ कोर्स, ठीक है, तो चाहे वो पापी है चाहे वो पुण्यात्मा, आप उसको इस अवस्था में कैसे की? हाँ वही हम लोग वही करते हैं एक्चुअली, जो उन्होंने किया वो उनका कर्म था, अभी जो हीलिंग की जो हीलिंग का जो कर्म है वो मेरा कर्म है, तो उसे तो हम परफेक्ट करना है। इसलिए उस व्यक्ति को जो भी हमारे पास आते हैं, पहले तो उन्हें हम ये उनको ये रियलाइज करवाते हैं कि आपके साथ जो हो रहा है वो सिर्फ आप ही ठीक कर सकते हैं, पहले उनको मोटिवेट करके फिर हम उनको इस एनर्जी हीलिंग के प्रोसेस में ले जाते हैं। हर दिन जो 7 बजे होता है वो बेसिक लाइन यही है, जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं एक इसी एक छोटे से एग्जांपल से आपका क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। एक व्यक्ति अपनी पत्नी और अपने बच्चे के साथ जंगल से जा रहा होता है, उन तीनों को बहुत तेज प्यास लगती है, बहुत देर भटकने के बाद उनको एक कुटिया दिखती है, उस कुटिया में एक सन्यासी रहते हैं, उनको बोलते हैं भाई बहुत प्यास लगी कुछ पानी पिला दो, सन्यासी उनको बर्तन की तरफ इशारा करते हैं कि ये घड़ा ले जाओ, 10 मिनट की दूरी पे एक नदी है वहां से पानी भर के ले आओ। वो व्यक्ति जाता है और आधे घंटे 35-40 मिनट तक नहीं आता है, 45-50 मिनट होने के बाद वो व्यक्ति उधर से आता है, तो पूछते हैं जो सन्यासी होते हैं कि भाई 10 मिनट का रास्ता था तो आपको इतना ज्यादा समय कैसे लग गया आने में? तो बोलते हैं महाराज जब मैं आ रहा था ना तो रास्ते में कुछ प्यासे लोग मिल गए, मैं उनको पानी पिलाया तो मेरा पानी खत्म हो गया, फिर से मैं गया घड़ा भरने, फिर से कुछ लोग मिल गए, तो ऐसा 2-3 बार हो गया इसलिए मुझे लेट हो गया। तो सन्यासी कहते हैं तुमने बिल्कुल ठीक नहीं किया। अब सोचिए ऐसा क्यों बोला होगा उन्होंने, बिल्कुल ठीक नहीं किया, क्योंकि अगर उनको तुमने पानी पिला दिया तो वो उनकी आदत जो है वो खराब होगी, वो उनको बताना था कि तुम खुद पी के आओ वहां से भर के ले। हाँ, ये काम तो मैं भी कर सकता था कि तुम वहां से भर के पी लो, मैंने तुमको भेजा। बिल्कुल, सन्यासी ने भी यही कहा कि तुम्हें जब प्यास लगी मैंने तुम्हें सीधा नदी का रास्ता दिखा दिया, तुम्हें भी अभी तो तुमने पानी दे दिया उनको, लेकिन वो तुम पे आज तुम कब तक पानी पिलाओगे उनको, तुम्हें भी उनको मेरी तरह नदी का रास्ता बताना था। बस मैं भी वही काम कर रहा हूँ, हीलिंग थोड़ा सा मदद कर सकते हैं, थोड़ी सी डिस्टेंस हीलिंग दे दिए पेशेंट को, लेकिन पेशेंट उस नदी से कनेक्ट नहीं हुआ, उस सुप्रीम पावर से कनेक्ट नहीं हुआ। बस मैं वही कर रहा हूँ कि कनेक्शन विथ द सोल विथ सुप्रीम सोल, बस मैं वही प्रयास कर रहा हूँ कि जब आप उस नदी से जुड़ जाएंगे आप मान के चलिए कि आपको बहुत ज्यादा किसी दूसरे पर डिपेंडेंसी की जरूरत नहीं रहेगी। वही काम हम एनर्जी हीलिंग में करवाते हैं। और मैंने आपको आज एक मैसेज भी भेजा था कि एक पेशेंट कितनी खुशी से बता रही थी उस अनुभव को। तो बेसिक को कैसे भी हो, क्योंकि जाने अनजाने जो भी कर्म हुए, लेकिन अगर वो हमारे पास आता है तो हमारा भी तो कर्म बनता है, कुछ हमारा भी तो कर्तव्य बनता है, तो हम उनको कोसे नहीं भाई तुम पापी हो इसलिए तुम्हारे वजह से हुआ ये, नहीं, जो हो गया उसको फुल स्टॉप लगाओ, आगे हम क्या कर सकते हैं। पास्ट इज अ प्लेस ऑफ रेफरेंस, नॉट इज द प्लेस ऑफ रेसिडेंस। आप रेफरेंस ले सकते हो कि हाँ भाई हमारा जो प्रेजेंट है वो हमारे पास्ट की वजह से है, और हमारा जो फ्यूचर होगा वो हमारे प्रेजेंट की वजह से होगा, तो क्यों ना हम प्रेजेंट पे काम करें। तो हम वही सिखाते हैं उन्हें, और वो करके वो बहुत ही ज्यादा मोटिवेट और बहुत ही ज्यादा हील होते हैं खुद से, और वो खुद ही बताते हैं, वो खुद ही बताते हैं कि हमें आज इतना ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस हुआ और हम आज ये ऐसा महसूस कर पा रहे हैं अंदर से। अच्छा, 3 तरह की हेल्प, मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ और सेक्सुअल। जो आप ये लॉ और कर्मा की बात कर रहे हैं, क्या ये तीनों पर लागू हो?
देखिए ये क्योंकि हम कर्म के बिना एक सेकंड भी नहीं रह सकते हैं। जो जो चीज़ आपके साथ हो रहा है, चाहे वो फिजिकल लेवल पे हो रहा है, चाहे वो मेंटल लेवल पे हो रहा है, चाहे वो फाइनेंशियल लेवल पे हो रहा है, किसी भी लेवल पे हो रहा है, वो उसके पीछे एक एनर्जी जिम्मेवार है उन घटना को घटने देने में। वो एनर्जी ही आपका कर्म है जी। हम उसी उस रूट कॉज पे ही काम कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम ये बोलते हैं कि पेशेंट को कि आप ये काम करो ठीक हो जाओगे। हम मेडिकल इंटरवेंशन भी देते हैं। मैं कल ही बताया था, जैसे मैं तीन चीज़ें कर रहा हूँ अभी। एक तो मेरी कोचिंग है, मैं कोचिंग भी ले रहा हूँ, साथ में अपना हेल्थ केयर भी है, हेल्थ केयर एंड IPD भी है अपना। हम वहाँ भी पेशेंट को जब ज़रूरत होती है तो हम वहाँ भी रेफर करते हैं। और तीसरा जो हम इनर्जी हीलिंग का काम कर रहे हैं, तो इनर्जी हीलिंग के काम को हमने पूरी तरह इसलिए फ्री रखा हुआ है क्योंकि एक तो ये मेरा कुछ नहीं है, ये उनका अधिकार है, परमात्मा से जुड़ना उनका अधिकार है। तो हम उसमें बीच में मैं हूँ ही कहाँ। और जो दो चीज़ें हैं, हमारा हेल्थ केयर और हमारा कोचिंग, वहाँ से जीवन यापन के लिए जो मुझे चाहिए वो मेरे पास आ जाता है, तो मुझे क्यों और चाहिए, सवाल ही नहीं उठता है उस चीज़ का। तो अच्छा, कोई भी आपके आपके इधर आप मुझे ऑफ द कैमरा बता रहे थे कि कोई अगर पेशेंट होता है तो आप उनको दाखिल करके भी उनका इलाज हाँ, हम करते लोग का हैं, आपके पास क्या क्या फैसिलिटी? देखिए बेसिकली जो हमारे टीम में जो डॉक्टर हैं हमारे साथ, वो सीज लाइक में डॉक्टर सज्जला जोशी, वो सीज ए पंचकर्मा स्पेशलिस्ट, और उन्होंने मल्टीपल कोर्सेज किए हुए हैं। सीज एन आयुर्वेदिक फिजिशियन ऑल्सो, मोर देन 15 ईयर्स का एक्सपीरियंस है उनको। तो वहाँ पे हम अपने जो हॉट वाटर इमर्शंस, जो अभी थेरेपीज जो आपको हिम्स वगैरह में चलती हैं हॉट वाटर इमर्शन, क्योंकि मैं खुद एक नाइस वाइस एक्सपर्ट भी हूँ, डायबिटीज एजुकेटर भी हूँ, और साथ में इमरजेंसीज की ट्रेनिंग भी ले रखी है मैंने। तो मुझे पता है कि वो एक थेरेपी बहुत काम की है। साथ में पंचकर्मा है, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन चार्ट्स जो हम लोग देते हैं वो पेशेंट्स को वहाँ फॉलो करवाते हैं, और साथ में योगा प्राणायाम है, इनर्जी हीलिंग है, इस तरीका से पूरा स्ट्रक्चर वे में हम लोग करवाते हैं इस चीज़ को। तो वहाँ पे हम लोग पेशेंट को जब दाखिल करवाते हैं तो मेनली पंचकर्मा, हॉट वाटर इमर्शन, हेड डाउन टिल्ट, और भी कुछ आयुर्वेद की कुछ मर्म थेरेपीज वगैरह होती है, मर्म चिकित्सा जिसको बोलते हैं, वो सब हम लोग पेशेंट्स को वहाँ पे देते हैं। और कोशिश करते हैं कि उससे कम उसे दुनिया में कहीं ना मिले, जो सबसे कम हो सके वो हम देने का प्रयास करते हैं। यानी जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में पूरे पूरे मतलब जहाँ एक दिन का बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में चार्ज होता है, उसमें आप एक दिन के चार्ज में आप पूरा ट्रीटमेंट कर सकते हैं। लगभग कह सकते हैं 15,000, 20,000, 25,000 रुपये पर डे जो चार्जेस होते हैं। तो हमारे हम बेसिकली पेशेंट को 8 दिन के लिए, क्योंकि पंचकर्मा में आयुर्वेद में जो लगभग थेरेपीज होती हैं वो 8 दिन के साइकिल में चलती है, इसलिए हम चाहते हैं पेशेंट कम से कम 8 दिन हमारे पास रहे। और हम ये कोशिश करते हैं कि 1 से 2 दिन के खर्चे में वो पूरा 8 दिन हमारे पास रह के चला जाए। वो हाँ, बहुत ही मिनिमल चार्जेस हम लोग रखने का प्रयास करते हैं। कि बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में जो आज आपको चार्जेस कर रहे हैं 15,000 से 25,000 पर डे, हम चाहते हैं उतने में तो उसकी पूरी पूरी ट्रीटमेंट हो जाए। उसमें तो वो खाना काफ़ी रहना, उसमें खाना रहना पीना सब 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 इसमें, कुछ हो जाता है, सब सब उसी में हो जाता है सर। तो जो क्योंकि अटेंडेंट उसका होता है, जो अटेंडेंट होता है वो अलग से, भी उसका भी नहीं, उनका भी हम उसी में करने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल वो। यानी कि 20 से 30 हज़ार के बीच में आप पूरा का पूरा जो है वो ट्रीटमेंट उनका कर देते हैं। जी हाँ, और उसके बाद जो पेशेंट हमारे पास से जाते हैं तो 1 मंथ का उनसे हम वर्चुअल, फिर वो हमारे वर्चुअल केयर में रहते हैं, हमारे फिजिकल केयर से निकल के फिर हमारे 1 मंथ के लिए हमारे वर्चुअल केयर में आ जाते हैं। फिर वर्चुअली व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू हम उनको मॉनिटर करते हैं। फिर जो योगा होता है, जो इनर्जी हीलिंग, तो हमारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है ही है, ये सारा कुछ हम वर्चुअली करते हैं। मतलब तो कुल मिला के ये चीज़ है कि हम अपने आप को जस्टिफाई कर सके, और सब उससे भी बड़ी बात है कि हमें खुद को जस्टिफाई करने की ज़रूरत ही ना पड़े। वो तो और ऊंची अवस्था है कि वो खुद लगे कि भाई आप, मतलब पेशेंट सामने से कहे कि सर आप मेरे लिए बहुत कुछ कर दिए। तब कुछ ठीक जो आप पैसे कमा रहे हो उस पैसे के साथ वो भावना भी आप तक पहुंचती है, जिस भावना से उस पैसे को आपको दिया जा रहा है, वो जो कितने वाइब्रेशन। कौन कौन सी बीमारियों की आप हीलिंग कर रहे हैं? देखिए वैसे तो हम लोग तो रोग का नहीं, रोगी का इलाज करते हैं बेसिकली। बिल्कुल बिल्कुल लेकिन हाँ, वहाँ पे हम लोग अभी तक, अगर मैं पर्सनल अपनी बात करूँ तो मैं पार्किंसन, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, और आपका लीवर लीवर के पेशेंट, ये सब मैंने देखे हैं, जिसमें से वो आज एक अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं। वो
अभी वहाँ पे, लेकिन ये भी हमने देखा कि जब पेशेंट थोड़े से क्रिटिकल होते हैं या कुछ बीमारियां ऐसे होती हैं, जब हमें कोई एक ऐसे इंसान की जरूरत होती है जो कंप्लीट एक मेडिकल बैकग्राउंड का हो, इसीलिए हमने सजला दीदी के साथ जुड़ के और सब एज ए टीम हम काम कर रहे हैं और सब ने अपने अपने डिपार्टमेंट्स अलग बांटे हुए हैं, जो योगा ट्रेनर्स हैं हमारे साथ। वो क्वालिफाइड डॉक्टर हैं। हाँ सी इज क्वालिफाइड। हाँ वो BMS हैं एंड उनके मल्टीपल सर्टिफिकेशंस हैं, उन्होंने नेफ्रोलॉजी पे कार्डियोलॉजी पे मल्टीपल कोर्सेज किए हुए हैं, उनकी तो पूरी लिस्ट है एक डिग्री की जो वो जिन्होंने वो की हुई है, और वो लगभग मोर देन 15 ईयर से वो इस फील्ड में हैं, वो 10-15 साल तो उनको आराम से हो चुके होंगे। तो अब एक सीनियर डॉक्टर जब हमारे साथ रहते हैं तो एक हमें भी कॉन्फिडेंस रहता है कि मतलब कि कोई भी डायमेंशन छूटना नहीं चाहिए। एक गाड़ी को ठीक चलने के लिए सारे पुर्जों का ठीक चलना जरूरी है, खराब होने के लिए कोई एक पुर्जा का खराब हो जाना काफी है। हाँ तो जो जिस क्षेत्र का है वो उस क्षेत्र का राजा है। जो योगा टीचर हैं वो पेशेंट को उनके डिजीज के अकॉर्डिंग कौन सी योगा सजेस्ट करनी है, कौन सी योगा करवाना है, वो उनका लुकआउट है। मेडिकल इंटरवेंशन क्या देना है, डॉक्टर का लुकआउट है। जो हमारे पास जो सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट हैं वो उस जो डाइट और प्रिस्क्रिप्शन वहाँ से मिलता है उसको फॉलो करवाने में पेशेंट की हेल्प करते हैं, और रेगुलर बेसिस पे पेशेंट से बात करके हर दिन की डेली बेसिस पे पेशेंट का फोटोग्राफ हम लोग मंगवाते हैं कि आप जो भी खा पी रहे हैं उसका फोटो ग्रुप में डालिए, क्योंकि आप हमसे दूर बैठे हैं, अगर आप कुछ गड़बड़ कर रहे होंगे तो हमें कैसे पता चलेगा। आपको तो ऐसा लगेगा आप सही कर रहे हैं, लेकिन जब तक हम मॉनिटर नहीं करेंगे हमें कैसे पता चलेगा। तो ऐसे क्लोज फॉलोअप में हम लोग रखते हैं पेशेंट को, और डेली एनर्जी हीलिंग में, और ये एक वाइब्रेशंस हम भेजते रहते हैं कि वो पेशेंट बहुत तेजी से ठीक हो सके, तभी हम उस दुनिया का और उस समाज का निर्माण कर सकते हैं जिसकी हम कल्पना करते हैं, जहाँ पे सर्वो भवन्तु सुखिनां जो बोलते हैं हम लोग, बिना जी हेल्थ का। जी जी आपका आपने एक बेशकीमती जानकारी दी है। मुझे लगता है कि आज तक अभी तक हमने एनर्जी हीलिंग और अभी तक हमने लॉ ऑफ कर्मा, लॉ ऑफ नेचर ऐसी बातें की हैं। अब हम दर्शकों को आपके थ्रू जो है वो अलग अलग डिजीज के ऊपर बात करके उनको ये जानकारियां देना चाहते हैं कि कौन सी डिजीज में क्या करें ताकि लॉ ऑफ नेचर भी काम करे, लॉ ऑफ कर्मा भी काम करे और वो जो हमारे घर में जो कुछ पड़ा उससे वो कैसे ठीक हो सके। जी तो उम्मीद करते हैं कि इसमें आप दर्शकों के लिए काफी कुछ ज्ञान बांटने वाले हैं। आप मान सकते हैं कि मेडिकल में जितना मैं 3 साल से न्यूट्रिशन के फील्ड में काम कर रहा हूँ तो जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं तो उसको जरूर साझा करूँगा, लेकिन इस पे अगर जैसे मैंने डॉक्टर सजला दीदी का नाम लिया, अगर आप उनके साथ इंटरव्यू अरेंज करें या उस हिसाब से करें तो वो आपको और बेहतर जानकारी मिल सकती है। हाँ क्योंकि मैं तो किसी भी डिजीज का स्पिरिचुअल एस्पेक्ट देखने का पहले प्रयास करता हूँ कि उसको किस तरह से हम स्पिरिचुअली यानी कि उस मेटाफिजिकल लेवल पे इसको हम कैसे हेल्प कर सकते हैं। मेरा तो लुकआउट कंप्लीट ये है क्योंकि पिछले 6-8 महीने से लगभग मैं मेडिकल फील्ड पे फुल स्टॉप डाल के मैं स्पिरिचुअली लोगों को हील करने की तरफ ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ, लेकिन ठीक है, जो भी मतलब एक्सपीरियंस। ये भी तो हो सकता है कि आप और मैडम सचला जो है वो हाँ दोनों इकट्ठे बैठ के आप जो है हाँ स्पिरिचुअल एस्पेक्ट और वो मेडिकल एस्पेक्ट दोनों बता सकते हैं। बिल्कुल, ये काफ़ी अच्छा हो जाएगा, ये काफ़ी अच्छा आइडिया होगा, क्योंकि जो जिस फील्ड का जितना हो सकता है कि मैंने जितना एक्सपीरियंस किया हो वो बहुत कम हो, उनका एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा हो, ये भी संभव है। हाँ हालांकि जो उसमें मेरे एक्सपीरियंस रहे हैं डिजीज वाइज उसको हम जरूर बताना चाहेंगे कि जैसे डायबिटीज़ है उसमें पेशेंट के अंदर फिजिकल चेंजेस क्या आते हैं, ब्लड प्रेशर के अंदर फिजिकल चेंजेस क्या आते हैं, जब किसी की हार्ट में प्रॉब्लम होती है तो क्या क्या चेंजेस आते हैं उस वक्त, तो उन सब चीज़ों को हम बिल्कुल बहुत ही आसान भाषा में डील कर सकते हैं। और एज ए टीचर मुझे किसी भी चीज़ को एक्सप्लेन करना मेरे लिए काफ़ी आसान हो जाता है क्योंकि पिछले 7-8 साल से मैं यही कर रहा हूँ। गुड, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। उम्मीद करते हैं कि दर्शकों को आपके द्वारा दी गई जानकारी बहुत पसंद आई। बहुत जी धन्यवाद, फिर मिलते हैं सर। अच्छा, मुझे लास्ट में जाते जाते मैं एक तो पहले डिस्क्लेमर दे दूं कि ये प्रोग्राम मेडिकल एडवाइस के लिए नहीं है, ये प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए है और जो जानकारी हासिल करके अगर किसी का कोई फायदा होता है तभी हमारे इस प्रोग्राम की कामयाबी मानी जाएगी। तो आपको अगर किसी ने संपर्क करना हो तो आपका नंबर बोल दीजिए।
हाँ सर, मेरा जो एनर्जी हीलिंग के लिए जो नंबर मैं यूज़ करता हूँ वो सिर्फ व्हाट्सएप के लिए अवेलेबल है, वो नंबर है 9168496060। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, 9168496060। और फिर पेशेंट हमारे पास कंप्लीट ट्रीटमेंट के लिए आता है तो वो हमारे हेल्थ केयर का नंबर डिफरेंट है, 9168406060, 9168406060। ये जो लास्ट में जो मैंने हेल्थ केयर का नंबर बताया इस पर कॉलिंग व्हाट्सएप सब कुछ अवेलेबल है, लेकिन जो इनर्जी हीलिंग का नंबर है उस पर सिर्फ व्हाट्सएप अवेलेबल है। जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिया गया नंबर, मतलब मुझे लगता है कि पब्लिक को नोट कर दिया होगा, और वैसे तो डिस्प्ले भी हो रहा है, नंबर को डिस्प्ले करेंगे हम लोग अपने चैनल के ऊपर, नीचे नीचे जो चल रहा है उसके ऊपर, तो उससे भी उनको वो नोट करके बात कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, नमस्कार सभी। तो ये थे प्रशांत सानू, जिन्होंने हमें बताया कि एक ही परिवार में सब कुछ, खाना पीना, रहना, सांस लेना, पानी पीना, ये सब कुछ एक, लेकिन फिर भी बीमारियां, सेहत, स्वभाव, ये सब कुछ अलग अलग, सोच अलग अलग, ये क्यों? तो इसके पीछे उन्होंने जो कारण बताया मुझे लगता है कि वो आपको समझ में आ गए होंगे, और कैसे हम लोग उन चीज़ों से निकलते हुए अपने आपको ठीक कर सकते हैं, अपने इर्द गिर्द के लोगों को ठीक कर सकते हैं, अपने वातावरण को शुद्ध बना सकते हैं और अपनी सोच को शुद्ध बना सकते हैं और बीमारी मुक्त होकर हम अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो भी आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई है तो इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि किसी का कुछ पैसा नहीं लगने वाला, लेकिन बहुत सारे लोग इससे ज्ञान हासिल करके अपने अंदर की जो भावनाएँ हैं वो, अंदर की जो समस्याएं हैं वो, और जो कुछ भी उनके सवाल हैं उनकी जिज्ञासाएं शांत कर सकते हैं और उनको जो भी समस्या है वो उसका हल निकाल सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो हम समझेंगे कि इस वीडियो को बनाने का मकसद कामयाब रहा। हमारे चैनल न्यूज़ एशिया हिंदी, हमारे चैनल न्यूज़ एशिया पंजाबी, आवाज़ पंजाब फेसबुक पेज न्यूज़ एशिया पंजाबी को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलिएगा। अगली बार फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे, एक नए मेहमान के साथ। तब तक मुझे तो इजाज़त। Thank you.